अगर आपको सिंपल पंछी पसंद नहीं लेकिन आसमान से प्यार है तो मिलिए हमिंगबर्ड से। मिलिए हमिंगबर्ड से। ये छोटा सा पावर हाउस दुनिया का इकलौता पंछी है जो उल्टा भी उड़ सकता है। कमाल है ना। इनके पंख इतनी तेजी से फड़फड़ाते हैं कि हमारी आंखों को बस धुंधला सा दिखता है। ये हवा में रुक भी सकते हैं, फुर्ती से इधर उधर उड़ सकते हैं, बिल्कुल कुदरत के छोटे छोटे कलाकार। सोचो अगर आपके पास भी ऐसी शक्ति होती। कुदरत के करिश्मे कभी खत्म नहीं होते। कभी किसी ने इसे देखा है? नीचे कमेंट में बताओ। और हाँ, सब्सक्राइब भी कर लो, अभी तो और भी बताना है।